आदि में कुछ नहीं था क्यों परमेस्वर थे पहला दिन परमेस्वर ने परमेस्वर का आत्मा जल के ऊपर मन राता था फिर परमेस्वर बोले उजियारा हो उजियाला हो गया दूसरे दिन फिर परमेस्वर ने सुन्यता के जल को आकास में की नमी और बादलों के रूप में तथा नीचे बुदों और महाशागरों के लहरों के रूप में अलग कर दिया परमेस्वर ने आकास को आकास मंडल नाम दिया तीसरे दिन पन्यवस्वन ने नीचे के जल को समुद्र नाम दिया उन्होंने समुद्र के जल को इकठा करके सुखी भूमी उजागर की शुखी भूमी को उन्होंने पृत्वी नाम दिया इस भूमी पर उन्होंने घास और फूल और पेड उगाया उन्होंने इनकी स्रिष्टी बीजो सहित की कि उनसे और अधिक घास, फूल तथा पेड उकते जा सके यहां फलदाई पृत्वी बहुत सुन्दर स्थान थी परमेस्वर ने देखा कि यह अच्छा है चौथे दिन फिर परमेस्वर ने पृत्वी पर प्रकास देने के लिए सुर्य चांद और तारागड की स्रिष्टी की और उन्हें दिनों, रीतुओं और वर्षों के चिन्नों के लिए आकास मंडल में ठरा दिया परमेस्वर ने कहा पानी जल जनतों से भर जाए और शमुद्र तथा नदिया मचलियों मगर मच्छों और सभी प्रकार के जल जनतों से भर दे प्रमेस्वन ने कहा आकास में पच्छी उड़े और प्रिथवी के ऊपर का खुला आकास सभी प्रकार के पच्छीयों से भर गया फूलो फुलो और प्रिथवी में भर जाओ प्रमेस्वन ने समुद्र तथा आकास के प्राणियों को आसिरवाद देते वे कहा परमेस्वर ने देखा कि यह अच्छा है छटमे दिन फिर परमेस्वर ने कहा पृत्वी जिवित प्राणियों को उत्पन करें और परमेस्वर ने सभी प्रकार के जानवरों की स्रिष्टी की जंगली भी और पालतों भी और उन जन्तों की भी जो रेंगते हैं फिर परमेस्वर ने प्रथम पुरूस आदम और प्रथम इस्त्री हवा को स्रिजा वे परमेस्वर की स्रिष्टी में सरोच थे क्योंकि परमेस्वर ने उन्हें अपने स्वयम के स्वरूप में स्रिजा था कि वे परमेशवर की छवी को प्रकट करें परमेशवर ने आदम और हवा में ऐसे प्राण डाले जो सदाकाल के लिए जिवीद रह सकते थे परमेशवर की योजना भी की मनूस्य सभी प्राणियों के उपर अधिकार रखते वे उनके साथ मिल जुलकर रहे परविस्वन ने अपनी बनाई हुई सारी स्रिष्टी पर द्रिष्टी की और देखा कि सब कुछ बहुत अच्छा है फिर साथमे दिन परविस्वन ने विसराम किया परविस्वन ने आदम और हवा को उस वाटिका की सुन्दरता और भरपूरी दिखाई जिसमें वे लाते थे परवेस्वा ने उनसे कहा तुम केवल भले और बुरे के ग्यान के पेड़ के फल को छोड़कर बाकी सभी पेड़ों के फल खा सकते हो यदि तुम उस पेड़ का फल खाओगे तो मर जाओगे